मौसम तो हेज़ी सा है। 4:30 बज रहे हैं। तो आइए दिखाते हैं आपको सेटअप इस बाइक का। तो फ़िलहाल मैं एससी प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट यूज़ कर रहा हूँ। इसको फिटिंग कुछ इस तरह की है मैंने। ये अच्छा था मुझे ये साथ में मिल गया, नहीं तो ये फिट नहीं हो पाता। हालांकि कर सकते हैं, लेकिन मुझे बेंड पाइप पे ऑल्ट्रेशन करना पड़ेगा, जो मैं करना नहीं चाहता। बिकॉज़ मेरे पास जो बाकी एग्जॉस्ट है उनके साथ ये करेक्ट मतलब सही बैठता है। और साथ ही अगर माइक का सेटअप देखना चाहते हो तो एक तो पीछे लगा रखा है यहाँ पे, तो यहाँ से क्या है कि विंड नॉइज़ नहीं आती कम से कम इसमें, तो वो एक अच्छा है। एक हेलमेट के अंदर है जिसमें मैं बात कर रहा हूँ। और कुछ दिन से मैं फिगर आउट करने की कोशिश कर रहा था कि लेफ़्ट एंड राइट चैनल मुझे सेपरेट मिले तो मैं सेपरेट एडिट कर पाऊँ, तो इसलिए मैं कुछ दिन से वीडियो नहीं डाल पा रहा। तो अब देख लो। उसके बाद फॉग लैम्प लगा रखे हैं जो कि बहुत गंदे हैं। हालांकि ये सब वही है, जब स्पीड में चला रहे होते हैं गाड़ियाँ तो इतने कीड़े चिपकते हैं आके इसमें कि पूछो मत। रास्ते भर में कीड़े बहुत रहते हैं। और उसके ऊपर नया कार्बन फाइबर का एक रैप लगवाना है, बिकॉज़ ये बहुत पुराना हो गया और थोड़ा स्क्रैच वगैरह भी लग गया है। तो नीचे का जो एक्चुअल जो प्लास्टिक पीस है वो अब दिख रहा है इसमें। और साथ ही साथ ये AOC का C6 Pro मॉडल लगा रखा है। हालांकि मुझे नहीं लगता कि किसी और ने पूरे इंडिया में RC 390 में ये लगाया होगा। एडवेंचर गाड़ियाँ या फिर ड्यूक वगैरह में बहुत दिख जाएंगी, ADVs उस टाइप की गाड़ियाँ, या फिर हीरो एक्सपल्स उसमें भी बहुत सारे दिख जाएंगे, इवन डोमिनर में भी दिख जाएगा, लेकिन RC में आई थिंक किसी ने नहीं लगाया अभी तक। और साथ ही ये दो स्विच दिख रहे होंगे, फ्यूल एक्स और ये पावरट्रॉनिक का मैप स्विच है। ये स्विच सामने के फॉग लैम्प्स के हैं। और पावरट्रॉनिक, फ्यूल एक्स और फ्लैश एक्स का यूनिट, फ्लैश एक्स का यूनिट इसके अंदर है और पावरट्रॉनिक और फ्यूल एक्स का यूनिट इसके नीचे है। और इसी के साथ फ़िलहाल तो इतना ही है। स्प्रॉकेट मैंने चेंज कर दिया वापस, 45 टीथ पे हूँ भी मैं, सॉरी 44। कंपनी का स्टॉक 44 आता है, तो अभी 44 टीथ पे हूँ मैं। और सस्पेंशन भी स्टॉक डाल दिया मैंने बीच में ड्यूक 390 जो जेन 3 है उसका सस्पेंशन डाल रखा था। एडवांटेज ये था कि उसमें एडजस्टेबिलिटी दे रखी थी, तो अच्छा था, वो सॉफ्ट था काफ़ी। मतलब जो रोड्स के जितने बम्प्स वगैरह होते थे उसको ईजिली वो एब्जॉर्ब कर लेता था और स्मूथ राइड होती थी। बट ड्रॉबैक एक था कि जो सीट की हाइट है, सैडल हाइट बहुत ज़्यादा हो गई थी। क्योंकि डिफरेंस कहाँ था कि जो ड्यूक 390 जेन 3 का सस्पेंशन है वो 336 उसका है। होल टू होल उसका जो लेंथ है 336 का है। और इसमें जो आता है RC 390 में, वो मतलब जो उसका स्टॉक सेटिंग रहता है, जो उसका प्री लोड 5 पे अगर रखोगे तो उसकी जो लेंथ आएगी 305 की आती है। तो यहाँ पे डिफरेंस 31 का था, तो उसकी वजह से हाइट बहुत ऊंची हो गई थी और हाथ पे जोर और शोल्डर्स पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेन आ रहा था उसके चक्कर में। और ट्रैक्शन का इशू, पीछे ट्रैक्शन बहुत कम आ रहा था उसी चक्कर में। टायर्स अपोलो H1 जो कि आजकल कंपनी का स्टैंडर्ड स्टॉक जो कंपनी देती है यही देती है अब। ये तो मैंने डलवाए थे बाद में। ये गाड़ी ऑलरेडी 25,000 प्लस किलोमीटर्स चल चुकी है। आइए आपको सुनाते हैं एग्जॉस्ट की आवाज़। अभी मैंने DB किलर डाला हुआ है, बिकॉज़ एक चीज़ है KTM की मैंने देखी है, ड्यूक ले लो या RC ले लो, बिना DB किलर के गाड़ी चलाते हो ना तो वो पंच नहीं मिलता आपको, पता नहीं क्यों। ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है। आवाज़ भले आती होगी लेकिन वो पंच नहीं आता जो स्टॉक एग्जॉस्ट पे जो पंच मिलता है ना आपको, क्योंकि उसमें देखो DB किलर सील्ड आता है, मतलब आप उसको निकाल नहीं सकते हो, मतलब ऐसे स्क्रू निकाला और निकल गया वो नहीं। तो ये DB किलर मैंने डाला हुआ है यहाँ पे। ये इसके साथ आया नहीं था, मैंने ख़रीदा अलग से इसको। और आइए आवाज़ सुनाते हैं आपको। माइक तो पीछे ही है, उसमें ही आवाज़ आ जाएगी। तो आइडल में उतनी स्पेशल आवाज़ नहीं है। इवन 2000, 3000, 4000 RPM में रैप करूँगा तो भी उतनी आवाज़ खास नहीं है, लेकिन जब ओपन होती है तब आवाज़ काफ़ी अच्छी है इसकी। और आवाज़ लाउड नहीं है, मुझे लाउड बिल्कुल पसंद नहीं है। लोगों को पता नहीं कैसे लाउड पसंद है, मुझे बिल्कुल नहीं है। तो ये एग्जॉस्ट की आवाज़। रेड लाइन अभी नहीं करूँगा मैं, हालांकि
हम लोग सेफ राइडिंग करने वाले हैं। स्पीड जाएंगे बट ऐसा नहीं है कि मतलब 150, 160, 170 दौड़ा रहे हैं, नहीं, वो नहीं चाहिए। उतने में तो एग्जॉस्ट की आवाज़ इस माइक में पकड़ भी नहीं आएगी ढंग से, लाइक मतलब वो फटने लग जाएगी क्योंकि आवाज़ काफ़ी होती है। शुक्र है कि मेरे पास दो फ़ोन है, तो मैंने एक फ़ोन और मेरा हेलमेट भी जो है एक्सॉर एल्टॉर, जो उसका नया अभी एक्सॉर का जो नया आया है ब्लूटूथ, इंटीग्रेटेड ब्लूटूथ के साथ, तो इस हेलमेट को मैंने बाइक से ही पेयर कर लिया है। तो एडवांटेज ये है कि अगर फ़ोन पे मेरे कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो मुझे हेलमेट में सीधा सुनाई देगा, और म्यूज़िक कंट्रोल भी मुझे यहीं से मिल जाता है। मुझे नहीं, अब मैं गारंटी तो नहीं दे सकता कि दिख रहा है नहीं, तो म्यूज़िक यहीं से प्ले हो जाता है, एडवांटेज ये है। तो लेट्स गो, ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ कर देते हैं, ABS ऑन करने भाई, और क्विक शिफ्टर ऑन किया जाएगा। ये हो गया ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ, क्विक शिफ्टर ऑन। चलिए लेट्स गो।
स्पीड वाले ऐसा आराम से चलाने वाले मिलते नहीं हैं, बट ये आई थिंक एक्सेप्शन। ओह शिट, चलो गाइस यहीं पे वीडियो एंड कर रहा हूँ मैं। चलो गाइस होप वीडियो पसंद आई होगी। आई होप तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। सो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।